नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर रविंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज फिर आपके सामने एक होम्योपैथिक दवाई और उसके खास लक्षण के बारे में आपको बताने आया हूं। वीडियो को अंत तक देखिए। वीडियो बड़ी खास होने वाली है उन लोगों के लिए जिनको सांस की तकलीफ़ है। दोस्तों, आपको खांसी रहती है, सफ़ेद रंग का बलगम आता है, सांस लेने में तकलीफ़ होती है। खांसी दिन रात, सुबह दोपहर शाम कभी भी हो जाती है। हल्का फीवर रहता है, पसीना आता है, कमजोरी है। ये सारे के सारे लक्षण आप में हैं, आपके किसी परिचित में हैं, आपके घर में किसी माँ बाप को, भाई बहन को, चाचा ताऊ को, किसी को भी हैं। और आपने छाती का एक्सरे कराया और उसमें एक टर्म लिखी आई, मेडिकल टर्म की ब्रोंकाइटिस, एक्यूट या क्रोनिक। आपने एलोपैथिक, आयुर्वेदा, यूनानी और होम्योपैथिक की भी कई सारी दवाई खा चुके हैं या खा रहे हैं या खा ली हैं, फिर भी आपको कोई खास आराम नहीं होता। तो आप होम्योपैथिक की दवाई बालासम पेरू मदर टिंचर, बालासम पेरू मदर टिंचर होम्योपैथिक की दवाई 10-10 बूंदें दिन में 3 बार, आधे कप ताज़े पानी में या आधे कप गुनगुने पानी में अगले 4 से 5 महीने आप लेंगे। आप देखेंगे कि आपकी ब्रोंकाइटिस की वजह से जो आपको सांस फूलना, खांसी आना, बलगम आना, हल्का बुखार रहना, छाती में दर्द होना, जितनी ये सारी तकलीफ़ें एसोसिएटेड हैं ब्रोंकाइटिस यानी कि ब्रोंकियोल से संबंधित, वो सारी की सारी तकलीफ़ें आपको 2 से 3 हफ्ते में धीरे धीरे करके ठीक होती दिखने लगेंगी। अपने खाने पीने का परहेज़ रखिएगा, खास करके चिकनाई का, खट्टी और ठंडी चीज़ों का, और आप ये होम्योपैथिक मेडिसिन लेते रहेंगे। दोस्तों, आप देखेंगे कि इसका जादुई असर आपको 2 से 3 हफ्ते में दिखने लगेगा। दोस्तों, अगर आप ट्रीटमेंट चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं या आप हमारे क्लिनिक विजिट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 7696344334। धन्यवाद दोस्तों।